अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश और आबाद रखे, आमीन सुमा आमीन। आज हम अपने किचन में बना रहे हैं चिकन मखनी हांडी और ये बहुत ज़बरदस्त बन के तैयार होती है। आप लोग अगर हमारे चैनल पे न्यू हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूलें। जज़ाकल्लाह खैर। ये हम बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले 1 कप ऑयल मैंने इसमें ऐड किया, ठीक है, पैन में। और इसमें हम चिकन ऐड कर देंगे सबसे पहले। तो चिकन मैं बोन के साथ ही इस्तेमाल कर रही हूँ और ये बहुत टेस्टफुल रेसिपी बन के तैयार होती है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पे तकरीबन 1 कप ऑयल जब गर्म हो गया तो उसमें मैं चिकन ऐड कर दूँगी। और चिकन को मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया, ठीक है। इसको पहले मैंने सिरके वाले पानी में डाल के रख दिया था, नमक और सिरके का पानी। पानी के अंदर सिरका हमने डाला है, नमक ऐड किया और उसमें 2 लेमन मैंने निचोड़ दिए थे और वो पानी में डिप करके तकरीबन आधा घंटा मैंने इस चिकन को रखा है। और फिर उसके बाद अच्छी तरह से इसको वॉश कर लिया है और इसका अब इसको हम फ्राई कर लेंगे सबसे पहले। ये बहुत इजी रेसिपी है और बहुत ज़बरदस्त बन के ये कढ़ाई तैयार होती है। आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा और इंशाल्लाह ये आपको रेसिपी बहुत पसंद आएगी जब आप इसको बनाएंगे। तो यहाँ पे हम अच्छी तरह से इसको फ्राई कर लेंगे, ठीक है। चिकन का जितना पानी है वो ड्राई हो जाए तो फिर इसमें बाकी चीज़ें बाद में हम ऐड करेंगे। तो यहाँ पे इसको मीडियम आंच पे मैं अच्छी तरह इसको फ्राई कर रही हूँ, ठीक है। जितना चिकन का पानी है वो सारा ड्राई हो जाएगा तब तक आपने इसको अच्छे से फ्राई करना है ताकि इसके ऊपर एक गोल्डन लाइट सा कलर भी आ जाए और ये अच्छी तरह से इसका पानी भी सारा ड्राई हो जाए और ये बहुत अच्छा फिर इसका टेस्ट आएगा। तो यहाँ इस पॉइंट पे मैं सिर्फ नमक इसमें ऐड कर रही हूँ पहले। तो वहाँ यहाँ तकरीबन 1 टीस्पून मैंने नमक ऐड किया इस पॉइंट पे और इसको फिर अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे और इसको अच्छी तरह से फ्राई हमने करना है जब तक ये फ्राई होता है। बिल्कुल मीडियम हीट मैंने रखी हुई है, ठीक है। फुल आंच नहीं की हुई बल्कि मीडियम हीट पे ही मैं इसको अच्छी तरह से फ्राई कर रही हूँ। ये तकरीबन आपको 5 से 10 मिनट लग जाएंगे इस को फ्राई करते हुए। और इस पॉइंट पे मैं अदरक और लहसुन का पेस्ट तकरीबन 2 टेबलस्पून भर के इसमें ऐड कर रही हूँ, ठीक है। इतनी क्वांटिटी है ये, आप अदरक और लहसुन डालिएगा और फिर इसको भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और फ्राई करेंगे इसको भी चिकन के साथ ही। सबसे पहले हमने इसमें ऑयल डाल के चिकन को फ्राई किया है, ठीक है। और उसके साथ ही थोड़ी देर के बाद मैंने नमक इसमें ऐड कर दिया था और नमक ऐड करने के बाद थोड़ी देर इसको अच्छी तरह से मिक्स किया और फिर हमने इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट शामिल कर दिया, ठीक है। मोटा पीस के लहसुन और अदरक फ्रेश मैंने इसमें डाला है और इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा होता है। तो आप भी इस रेसिपी को फॉलो करके इसको बनाइएगा और फिर आप देखिएगा इंशाल्लाह ताला रेसिपी आपकी बहुत ज़बरदस्त बन के तैयार होगी। इसको हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे और जितना पानी है चिकन का इसको ड्राई कर लेना है, ठीक है। और जब ये चिकन का सारा पानी खुश्क हो जाए और चिकन भी लाइट ब्राउन हो जाए तो उसके बाद बाकी इसमें चीज़ें ऐड करेंगे और ये इसमें मक्खन भी हम ऐड करेंगे। ये मक्खन से इसका बहुत ज़बरदस्त इसका टेस्ट आता है। तो यहाँ पे मैं इसको कवर करके रख दूँगी ताकि चिकन भी इसमें गल जाए, जो पानी चिकन का निकल रहा है वो भी साथ ही ड्राई हो जाएगा। तो हम इसे इसी तरह थोड़ी देर कुक करेंगे, ठीक है, जब तक कि अच्छी तरह से ये फ्राई हो जाए तब तक हमने इसे कुक करना है। और आप लोग से मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसका लिंक अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ये टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको कुछ भी इसके लिए पे नहीं करना पड़ता, लेकिन हमारे लिए ये बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई है आपकी तरफ से। आप सबका प्यार है। अल्लाह ताला आप सब के लिए भी आसानियाँ पैदा करे और अल्लाह ताला हम सबको आसानियाँ बांटने वालों में शामिल करे। और यहाँ पे ये मैं अच्छी तरह से चिकन को फ्राई कर रही हूँ, ठीक है। तकरीबन 5 से 10 मिनट में अच्छी तरह से ये फ्राई हो जाएगा। तो यहाँ पे जो मैंने टोमेटो प्यूरी इसमें ऐड की है, ठीक है। ये फ़ौरन से आप घर में तैयार कर सकते हैं। बस मैंने 3 से 4 अदद टमाटर को पानी में बॉईल कर लिया, फिर उसी पानी के अंदर उसको ग्राइंड करके और इसमें ऐड कर दिया। तो टमाटो प्यूरी डालने से इसका बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आता है और आप ये झटपट घर में तैयार कर सकते हैं, इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है।
और इसका टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आता है। अगर आप वैसे टमाटर इसमें ऐड करेंगे तो इतना टेस्ट नहीं आएगा जितना टोमेटो प्यूरी बनाने से इसका टेस्ट में इजाफा हो जाता है। तो यहाँ इसके बाद हम इसमें खुश्क मसाला जार डालेंगे। पहले मैंने इसमें टोमेटो प्यूरी डाल दी है। अब इसको थोड़ी देर हम इसी तरह कुक करेंगे और फिर इसके बाद ये ड्राई मसाले जात में देख लें। ये गरम मसाला है 1 टेबलस्पून, 1 टेबलस्पून दड़ा मिर्च है, 1 टेबलस्पून हल्दी, 1.5 टेबलस्पून सूखा धनिया मोटा पिसा हुआ और 2 टेबलस्पून रेड चिली पाउडर मैंने इसमें ऐड किया, सुरख मिर्च का पाउडर। तो इन मसालों को हम अच्छी तरह से भून लेंगे। ठीक है, इसी कंडीशन में हमने इसको अच्छी तरह भून लेना है। अभी टमाटो प्यूरी डाली थी, उसके बाद ये ड्राई मसाले जात जितने हैं वो मैंने डाल दिए हैं, खुश्क मसाले जात, जिसमें बेसिक से मसाले जो आपके किचन में हर वक्त मौजूद होते हैं। उसमें गरम मसाला पिसा हुआ था मिक्स, और फिर हल्दी है, नमक है, सुरख मिर्च और दड़ा मिर्च और खुश्क धनिया मोटा मोटा पीस के हमने इसमें ऐड किया है। इसका बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आता है। अगर आप खुश्क धनिया पाउडर वाला यूज़ करते हैं तो उससे अच्छा टेस्ट इसमें आएगा जब आप इसको मोटा मोटा खुद उसी टाइम पीस के डालेंगे। तो इसको मैंने दरदरा सा पीस के और इसमें ऐड किया और ये बहुत ज़बरदस्त इसका टेस्ट आएगा। और यहाँ हम अच्छी तरह से इन मसालों को भून लेंगे और साथ ही देखें टमाटर का जो हमने टमाटर ऐड किए थे वो भी इसमें ड्राई हो चुके हैं। और यहाँ पे 4 से 5 सब्ज़ मिर्च साबुत मैंने इसमें ऐड कर दी हैं। इनको अच्छी तरह से हम भून लेंगे और ये ऑयल जब बिल्कुल अलग हो जाएगा तो अब ये देखें दूध और ये मलाई इसकी ये मैंने ऐड किया, तकरीबन 1 कप दूध है और इसमें मलाई भी है। ये मैंने घर का जो ताज़ा फ्रेश दूध होता है उसी के ऊपर से मलाई भी उतारी है। आप फ्रेश क्रीम भी इसकी जगह यूज़ कर सकते हैं, और अगर वो अवेलेबल ना हो तो आप घर में सिंपल जो दूध इस्तेमाल करते हैं ताज़ा दूध, वो 1 कप गिलास एक दूध का ले लें और जो मलाई हो वो इसमें तकरीबन 3 से 4 टेबलस्पून भर के मैंने मलाई इसमें ऐड की है। तो इसको भी इसमें अच्छी तरह से हम भून लेंगे, मिक्स कर लेंगे। ठीक है, दूध और मलाई को भी। और ये कढ़ाई बिल्कुल आपको अलग सा टेस्ट देगी और ज़बरदस्त इसका टेस्ट होगा। तो यहाँ पे पानी की जगह मैंने दूध इसमें ऐड किया इसको गलाने के लिए। तो इसको अच्छी तरह से हम पकाएंगे इसी दूध के अंदर ताकि चिकन हमारा अच्छी तरह से गल जाए। और यहाँ से लगातार मैं चम्मच चला रही हूँ ताकि जो मलाई हमने इसमें ऐड किया वो भी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और फिर हम इसको अच्छी तरह से खुश्क करने के लिए छोड़ देंगे। ठीक है, जब तक ये जितना दूध है वो खुश्क हो जाए और चिकन भी हमारा गल जाए। दूध और मलाई से इसका एक बहुत ज़बरदस्त सा टेस्ट आएगा और ये कढ़ाई बिल्कुल आपको दूसरी रेसिपी से हट कर लगेगी। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पे मैं कसूरी मेथी इसमें डाल रही हूँ। ठीक है, इस पॉइंट पे 1.5 टेबलस्पून हम कसूरी मेथी इसमें ऐड करेंगे और इसका भी बहुत ज़बरदस्त इसमें फ्लेवर आएगा। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसको इस पॉइंट पे कसूरी मेथी इसमें ऐड करने के बाद मैं इसको कवर करके रख दूँगी ताकि जो दूध है वो अच्छी तरह से ड्राई हो जाए और हमारा चिकन अच्छी तरह गल जाए। तो इसको हम अच्छी तरह से गलाएंगे। पहले मैं साथ साथ इसका देख रही हूँ कि कितना दूध रह गया। इसको हम चम्मच से मिक्स करेंगे और जब तक ये ऑयल अलग ना हो जाए तब तक हमने इसको अच्छी तरह से चम्मच चलाते रहना है और इसको जितना भी दूध है उसको ड्राई कर लेना है। तो यहाँ पे जी तकरीबन अच्छी तरह से ये दूध ड्राई होता जा रहा है। तो इस पॉइंट पे मैं तकरीबन 2 इंच का अदरक का पीस लेके उसके बारीक उसको इस तरह काट लिया है। ठीक है, स्ट्रिप्स की में। और फिर मैं यहाँ पे इसमें अदरक ऐड कर दूँगी और अदरक आप इस पॉइंट पे डालिएगा तो इससे अदरक से भी बहुत अच्छा इसका टेस्ट आएगा और बहुत ज़बरदस्त ये रेसिपी बन के तैयार होगी। तो यहाँ पे अदरक ऐड करने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और हमने तब तक इसे अच्छी तरह से मिक्स करते रहना है जब तक कि ये बिल्कुल ऑयल सेपरेट ना हो जाए। जब ऑयल अलग हो जाएगा तो उसके बाद इसमें मैं काली मिर्च का पाउडर ऐड कर रही हूँ। ठीक है, ये तकरीबन 1 टेबलस्पून भर के मैंने काली मिर्च का पाउडर इस पॉइंट पे ऐड किया है और इसका बहुत ज़बरदस्त से टेस्ट आता है काली मिर्च का। आप ज़रूर इस तरह बनाइएगा और इंशाल्लाह ताला आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है। आप इसको ट्राई करें और फिर मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कि आपसे ये रेसिपी कैसी बनी है। और आप हमारी वीडियो किस शहर से देख रहे हैं वो भी ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा मेंशन करके, ताकि हम आपका शुक्रिया अदा कर सकें और अल्लाह ताला आप सब के लिए भी आसानियाँ पैदा करे और हमारे लिए भी।
तो यहाँ पे ये देखें ऑयल सेपरेट हो गया अच्छी तरह से, और ये तकरीबन बहुत अच्छी ग्रेवी बन गई है। तो इस पॉइंट पे हम इसमें अच्छी तरह से चम्मच चला लेंगे ताकि जो भी हमने इसमें मसाला ज़्यादा ऐड किए हैं वो सारे यकजान हो जाएं और बहुत ज़बरदस्त सी ग्रेवी तैयार हो जाए। तो अच्छी तरह से कुक करने के बाद अब यहाँ पे मैं इसमें सब्ज़ धनिया ऐड कर दूँगी, और ये मैंने अच्छी तरह से धो के बारीक काट के सब्ज़ धनिया भी इसमें ऐड कर दिए। अब इसको अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे और फाइनल इसका ये देखें बहुत ज़बरदस्त ये बन के तैयार हो रही है। और इसमें जो मेन इसकी ख़ासियत है वो अब इसमें हम मेन इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड करेंगे। और ये क्योंकि नाम से आपको पता चल गया कि चिकन मखनी हांडी है, तो इस पॉइंट पे हम इसमें मक्खन ऐड करेंगे। ठीक है, मक्खन आप घर में अगर आपके पास मक्खन हो जो घर में हम बनाते हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं, और बेकरी से मिल जाए तो वो भी मक्खन आप लेके इसमें ऐड करें। इस पॉइंट पे जब बिल्कुल कढ़ाई हमारी फाइनल तैयार होने वाली है, इस पॉइंट पे हम इसमें मक्खन ऐड करेंगे। तो यहाँ तीन से चार तकरीबन चम्मच भर के मैंने मक्खन ऐड किया है, 3 से 4 टेबल स्पून बटर। तो आप इसको अच्छी तरह से मिक्स करें जब तक ये अच्छी तरह से मेल्ट नहीं होगा। मैं इसको मिक्स कर रही हूँ ताकि जितना भी मक्खन है वो अच्छी तरह से इसमें मेल्ट हो जाए, और इसका बहुत ज़बरदस्त सा टेस्ट हांडी में आता है। बिल्कुल टोटली डिफरेंट टेस्ट आएगा आपको। रेस्टोरेंट में जिस तरह हम मखनी हांडी खा रहे होते हैं ना, तो बिल्कुल वही टेस्ट आपको घर में मिलेगा। बस आपने इस रेसिपी को फॉलो करते हुए स्टेप बाय स्टेप इसी तरह आपने ये रेसिपी बनानी है, और फिर इंशाल्लाह आप खुद देखिएगा इसका रिज़ल्ट कि कितनी ज़बरदस्त ये बन के तैयार होगी। और इस पॉइंट पे मैं इसमें गरम मसाला पिसा हुआ इसमें ऐड कर रही हूँ। ठीक है, और इसको हम दम पे रख देंगे कुछ टाइम के लिए, और फिर उसके बाद मैं आपको फाइनल लुक इसकी दिखाती हूँ डिश आउट करके। तो यहाँ ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कढ़ाई जो मखनी है बिल्कुल तैयार हो गई है, और हम इसे अब डिश आउट कर लेते हैं। ठीक है, और आप भी ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा, और प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर करना मत भूलें। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त कढ़ाई ये बन के तैयार हुई है। आप भी ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा, और जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, और हमें भी दुआओं में याद रखिएगा। फ़ी अमान अल्लाह।